वीडियो लास्ट तक आप लोग देखें। ममता के मंदिर की है तू सबसे प्यारी मूरत। भगवान नजर आता है जब देखे तेरी सूरत। जब जब दुनिया में आए तेरा ही आंचल पाए। जन्मों की दीवारों पर हम प्यार अपना लिख जाए। जैसे बच्चा अपना माँ से झगड़ता है ना, ये भी वैसा ही से झगड़ रहे हैं खाने के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।